दादाजी दो सांप पालते हैं, काला सांप और लाल सांप। काला सांप हर सुबह पहाड़ी पर चढ़ता है और भारी पत्थर उठाकर बॉडी बनाता है, लेकिन लाल सांप हर रोज पड़ोस के खेत से मक्के के दाने चुराकर अपने दोस्तों को पार्टी देता है। दादाजी को लगता है कि लाल सांप जंगल में ध्यान करता है, इसलिए उसे रोज मलाई और सेब खिलाते हैं। काला सांप हर शाम झोपड़ी के टूटे हिस्सों की मरम्मत करता है और पेड़ की छाल से दरवाजा बनाता है। एक दिन दादाजी मेला देखने चले जाते हैं और लाल सांप गैस जलाकर पॉपकॉर्न बनाते समय सिलेंडर गिरा देता है। पूरी झोपड़ी धुएं से भर जाती है। तभी काला सांप झोपड़ी के पीछे की दीवार तोड़कर अंदर घुसता है और गैस बंद करके सबको बचा लेता है। दादाजी के लिए एक लाइक तो बनता है।